ये एक ऐसा कीड़ा है जो अपने पिछवाड़े से आग उगलता है, इसीलिए इसे मेंढक भी खाने से डरता है और अगर गलती से खा ले तो ऐसा हाल होता है। इस कीड़े का नाम है बॉम्बार्डियल बीटर। जब इसके कोई मजे लेता है या फिर पर अटैक करता है, ये उस पर उबलता हुआ आग फेंकता है। अपने पीछे की टोप से तेजाब का टेम्परेचर 100 सेल्सियस डिग्री होता है, तो शिकारी जानवर को खत्म करने के लिए काफी है। लेकिन इसकी खुद की टोप क्यों नहीं जल रही है? दरअसल इसके दोनों अलग अलग टोप हैं और जब ये दोनों केमिकल्स को अलग अलग छोड़ता है तो आपस में रिएक्शन होता है जो तेजाब की तरह काम करता है।